आज मैं आपको बताऊंगी वेट कफ यानी कि बलगम वाली खांसी के लिए आपको क्या करना है। कोई एक पॉइंट दबाना है जो है LU5 यानी कि आपका लंग मेरिडियन का 5th पॉइंट। और वो मिलेगा कहाँ, वो आपको देखिए, ये जो आपकी इंडेक्स फिंगर है और जो है ये मिडिल जॉइंट है, इसके बिल्कुल कॉर्नर पर देखिए। इसको आप या तो उंगली की सहायता से ऐसे दबा सकते हैं या फिर आप यहाँ पर मेथी दाना लगा करके और दबा सकते हैं। इससे आपकी जो प्रॉब्लम है वो खत्म हो जाएगी। दूसरी चीज, अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें।